वंचित बहुजन आघाडीचे नेते सुजात आंबेडकर यांनी नई जिंदगी परिसरातील कार्यकर्त्यांशी संवाद साधला नई जिंदगी भागात वंचित बहुजन आघाडीचे सुजात आंबेडकर यांनी सदीच्या भेट दिली तौफिक शेख यांनी सुजात आंबेडकरांचं स्वागत केलं सुजा यांनी कार्यकर्ते आणि पदाधिकारी यांच्याशी यावेळी संवाद साधला तौफिक शेख यांनी आपले विचार व्यक्त केले ऐसे लड़ाने वाले हैं हम एम आम पार्टी की जैनिंग से उनका स्वागत करते हैं और उनका पार्टी के लिए जब पहले बहुजन आघाड़ी की जाये सभा भी उस वक्त हमारे पार्टी के सभी पदाधिकारियों ने प्रकाश जी अम्बेडकर साहब को दावत दी कि आप सोलभ मुशियल में डरो हमारा पूरा मुस्लिम समाज बहुजन वंचद आघाड़ी के लोग पूरे आपके साथ है ऐसे हम सबसे पहले जब पहली सभा हुई उस समय में हमने आपको दावत दी थी और इनशल्ला उस दावत को हम लंबे कहेंगे और प्रकाश जी अम्बेडकर साहब हमारा मान रखकर इस सोलापुर शहर के जिले में लोकसभा का उम्मीदवार से लड़ाने वाले हैं और इनशाला मैं बात बताऊंगा कि जिस तरह जिस शख्सियत ने पूरे भारत देश की संविधान लिखी घटना लिखी ऐसे हमारे आदरणीय महामानव तो बाबा साहब अम्बेडकर साहब ने जिस तरह पूरे भारत देश में बहुजनों को माइनॉरिटी को एक मान सम्मान दिया वोट डालने का अधिकार दिया सुरक्षित का संरक्षण का जो अधिकार दिया तो वो हमारे पर ऐसा नहीं और वह ऐसा हम कभी नहीं भूलेंगे और अहम बात यह है जिस तरह पश्चिम बंगाल के मुसलमानों ने बाबा साहब अम्बेडकर साहब को जिताया उसी तरह जिस तरह पूरे भारत देश में इतिहास हुआ है सुजात अम्बेडकर साहब को पूरे पदाधिकार करूंगा कि जितने शपी बहनी पता है तो शेख का नाम होगा लेकिन नहीं मुझे नाम की जरूरत नहीं इसलिए का का नाम नाम मेरे समाज आप विश्वास रखो भरोसा रखो भाई विश्वास और गौरदे का सवाल ही नहीं आपके साथ पर मेरे को आप सबसे एक ही वादा मांगता है कि आज का जोश ये जुनून इलेक्शन खत्म होने तक कम नहीं मरता होता वादा।, वादा तो फिर मैं एक आपसे उल्टा वादा करता हूँ मित्रों अपन सी बगित से दोन हजार चौदह अपने सगैंती मोटी बीटी आई दो हजार चौदह में हमारे बीच में कितना बड़ा डर है जब ये भाजपा आर एस एस और मनुवादी सरकार सत्ते में आहे इन सब के में पिछले दंगे जितने भी मजहब और के नाम पे था वो सब हमें याद आहे आम्ही त्यातला एकही क्षण विसरलो नाही आणि दोन हजार चौदाला जेव्हा मोदी सत्तेत गेला तेव्हा आपल्या समोर सगळ्यांसमोर हीच भीती परत आली की आपल्या अस्तित्वाचं काय शफीबाईने जसे बोला हे सिर्फ एक चुनाव ती इलेक्शन का चुनाव नाही आहे हे हमारी इज्जत और अस्तित्व की लढाई आहे किंक तुम्ही पण विचार करा जर आपल्या सगळ्यांना माहिती होत की दोन हजार चौदा मध्ये मोदी आल्यावर काय भयाड आणि किती भीतीचं वातावरण असेल तर काँग्रेसनी भेट देऊन हे हमारे मत फोडे हे हमारे वोट शिन लिंगेल अरे काय काय वोट शिन लिंगेल तुम्ही दलित मुसलमान आदिवासी बहुजन यांच्यासाठी केलं तरी काय